हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू द अनदर वीडियो ऑफ क्लास 12। ओके, एंड हियर वी हैव अ न्यू टॉपिक दैट इज द हेल्थ एंड डिसीजेस व्हिच इज रिलेटेड टू द चैप्टर 8 ह्यूमन हेल्थ एंड डिसीजेस। ओके, नाउ यू आर अवेयर दैट ना दिस इज द चैप्टर व्हिच इज रिलेटेड टू द हेल्थ ओके एंड इम्यूनोलॉजी। दैट मीन्स इट इज द चैप्टर इन विच वी विल डील अबाउट द डिसीजेस हेल्थ एंड द इम्यून सिस्टम ऑफ आर बॉडी, राइट। तो आज का जो टॉपिक है हमारा है वो है हेल्थ, राइट। सो लेट्स बिगिन। यू नो दैट दिस इज द वर्ड हेल्थ, ओके, आर वेरी फ्रिक्वेंटली यूज बाय द एवरीवन। ओके, वी ऑल आर यूज दिस वर्ड। ओके, हम सब लोग इस वर्ड का यूज करते हैं और एवरी define this word in a simple meaning, so yes, we can say that health meaning a physical fitness. Right? Even we can say that it means disease-free body. Right? We can also say that even we can say that absence of diseases in our body is known as a health, along with we can say that which when our body function is accurate, okay, that means when our body do not show any malfunctioning, so usko bhi aap health keh sakte ho, okay, or even you can say that health means well-being. This is the definition of health in a simple mean, but this is not an actual definition. Okay, the actual definition of health was given by the WHO, World Health Organization, who says that the state of complete physical, mental, and social well-being is known as the health. Okay, that means state of complete physical, mental, and social well-being. According to WHO, health is accurately defined by the mean of this definition when we say that the state of complete physical well-being, mental well-being, and social well-being is known as the health. Okay. Now, 16th point. Good health can be achieved by which factors? Okay, that means how we can define that ki ek person ki ye jo health hai wo good health hai. Okay, so yes, we can say that the person having a good health which achieved by the mean of following factors. Okay, and these factors are, first one is the awareness about the diseases and their effect on different body functioning, right. Second one is the vaccination. What is the vaccination? When we provoke our immune system with the help of some foreign particle, with the help of some antibodies, okay, and this is known as the vaccination. Okay, a good health can be achieved by the mean of vaccination, by the mean of awareness about the diseases and the effect on different body functioning. Next is the control of vectors, okay, vectors which cause a disease, okay. Agar hum unhi vectors ko control kar de with the help of DDT powder, with the help of pesticide, insecticide, okay, so we can control the disease, okay, we can overcome the problem related to the diseases, okay. And next one is the proper disposal of waste, okay. If we have a proper disposing system of our waste, so we can overcome the problem related to the diseases, okay. And last one is the maintenance of hygienic food and resources, okay. That means hygienic maintenance, okay. This is the following factor which can be followed by the good healthy person, okay. Next thing is factor which affect the health. It is the factor jo ki good healthy person mein honi chahiye. Iske rather ऐसे भी बहुत सारे फैक्टर्स हैं जो एक हेल्थ को अफेक्ट करते हैं, तो वी कैन से दैट फैक्टर अफेक्टिंग हेल्थ।
So class, this is the factor which affect our health and our first factor is a genetic factor. Okay, वो factor जो कि हमारे parents से हमारी body में transfer हुए हैं. जैसे कि अगर मैं बात करूं सिकल सेल एनीमिया की, तो वो है फैक्टर जो हमारी हेल्थ को अफेक्ट कर रहा है. ठीक है, इफ वी टॉक अबाउट द सेकंड फैक्टर दैट इज अ लाइफ स्टाइल. ओके, हमारी लाइफ स्टाइल कैसी है, क्या हम प्रिफर करते हैं अपनी हेल्दी हेल्थ के लिए. ओके, वो सारी चीजें अफेक्ट करती है हमारी हेल्थ को. ओके, जैसे कि ओबेसिटी है, ओके, कोल्डनेस है, दिस ऑल थिंग इज रिलेटेड टू आवर लाइफ स्टाइल. ओके, नेक्स्ट थिंग इज अ इन्फेक्शन. ओके, इन्फेक्शन बाई दी पैथोजन्स, ओके, बाई दी जर्म्स की हमें डिसीज कॉज करते हैं. ओके, दीज थ्री आर द मेजर फैक्टर विच अफेक्ट आवर हेल्थ. ओके, नाउ क्वेश्चन इज दैट वट काइंड ऑफ डिसीज वी फेस. ओके, तो लेट्स टॉक अबाउट द डिसीज. सो क्लास यू नो दैट, ओके, दिस इज अ ह्यूमन बॉडी. राइट, ओके, and this human body directly contact with the internal environment, right, or with a outer environment. Okay, human body directly contact with these two environment. Okay, when this body coordinate with these two environment, okay, तो उस बॉडी को एक हेल्दी बॉडी कहा जाता है. ओके, इफ सम ऑफ द एनवायरनमेंट, इफ सम ऑफ द कोऑर्डिनेशन इज डिसबैलेंस, ओके, तो उस वक्त हमारी बॉडी कंडीशन कॉज करते हैं जिसको आप बोलते हो डिसीज. सो दिस इज अ मेजर फैक्टर विच विल कॉज आर बॉडी अनहेल्दी. ओके, नाउ क्वेश्चन इज दैट व्हाट इज द मीनिंग ऑफ दिस वर्ड डिसीज. ओके, तो वी कैन से दैट डिसीज इज अ कंडीशन ऑफ द बॉडी इन विच अ हेल्थ बैरियर डज नॉट कोऑर्डिनेट विद आर एनवायरनमेंट. ओके, फर्स्टली तो वी कैन से दैट इट इज अ कंडीशन ऑफ आर बॉडी ऑन विच आर बॉडी डज नॉट सपोर्ट अर हेल्थ बैरियर. ओके, तो फर्स्टली तो वी कैन राइट दिस थिंग, बैरियर ऑफ हेल्थ डज नॉट कोऑर्डिनेट विद एनवायरनमेंट. राइट, ओके, एंड सेकेंड थिंग वी कैन ऑल्सो से दैट कि डिसीज पर्सन या डिसीज इज द एबनॉर्मल फंक्शनिंग ऑफ आर बॉडी पार्ट्स. ओके, वी कैन से दैट इज द कंडीशन ऑन विच अ बॉडी शो द एबनॉर्मल फंक्शन. ओके, तो डिसीज समझ में आया, डिसीज क्या है, इट इज द कंडीशन ऑफ आर बॉडी ऑन विच अ बॉडी इम्यून सिस्टम अ बॉडी बैरियर ऑफ हेल्थ डज नॉट सपोर्ट आर इम्यून सिस्टम डज नॉट कोऑर्डिनेट विद द एनवायरमेंट. ओके, दिस विल कॉज द एबनॉर्मल फंक्शनिंग, जो कि एक एबनॉर्मल फंक्शनिंग कॉज करेगा जिससे बॉडी एक अनहेल्दी हो जाएगी और डिसीज कॉज करेगी, मल फंक्शनिंग कॉज करेगी. ठीक है, उसको क्या कहा गया, डिसीज कहा गया. राइट, सो क्लास दिस इज द फ्लो चार्ट विच इज सेज अबाउट द टाइप्स ऑफ डिसीज. ओके, ऑन द बेसिस ऑफ द एबनॉर्मल फंक्शनिंग ऑफ अ बॉडी these diseases are categorized in two categories. First one is a congenital disease and second one is a acquired disease. Okay, firstly to what is the meaning of congenital disease. Okay, actually this is the disease which is caused by birth. Okay, it is a disease jo ki by birth hamari body mein aati hai, that mean inheritable disease hai jo ki hamare parents se hamari body mein transfer hui hoti hai. Okay, jo ki aap keh sakte ho genetic disorder. कॉन्जेनाइटल डिसीज आर द डिसीज विच कॉज बाय द बर्थ. ओके, दैट एग्जाम्पल आर द जेनेटिक डिसऑर्डर. नेक्स्ट, एक्वायर्ड डिसीज. फर्स्टली तो इट इज अ डिसीज विच इज अडॉप्टेड बाय द एनवायरमेंट विच इज एक्चुअली कॉज बाय द सम पैथोजन विच इज एक्चुअली कॉज बाय द सम डेफिशियंसीज. ओके, दैट इज व्हाई इट इज नोन एज अ एक्वायर्ड डिसीज. ओके, एंड ऑन द बेसिस ऑफ द पैथोजेनिसिटी एंड द इन्फेक्शियस एंड नॉन इन्फेक्शियस नेचर इट इज डिवाइड इन टू कैटेगरी एंड दीज टू कैटेगरीज आर द कम्युनिकेबल डिसीज और नॉन कम्युनिकेबल डिसीज. फर्स्टली तो वट इज द मीनिंग ऑफ कम्युनिकेबल एंड नॉन कम्युनिकेबल. ओके, देखो कम्युनिकेबल जनरली इंडिकेट द काइंड ऑफ थिंग विच कैन ट्रांसफर फ्रॉम वन पर्सन टू अनदर पर्सन. ऐसी डिसीज जो कि एक पर्सन से दूसरे पर्सन में क्या हो सकती हो, ट्रांसफर हो सकती हो, तो वी कैन से दैट कम्युनिकेबल डिसीज है इन्फेक्शियस डिसीज
ओके, कम्युनिकेबल डिसीज कैसी है? इन्फेक्शियस डिसीज है. और नॉन कम्युनिकेबल डिसीज आर द डिसीज विच डू नॉट हैव एनी पैथोजन, ओके, एंड विच इज नॉट ट्रांसफर फ्रॉम वन पर्सन टू अनदर पर्सन. तो वी कैन से दैट इट इज अ नॉन इन्फेक्शियस डिसीज. ओके, नॉन कम्युनिकेबल डिसीज क्या है? नॉन इन्फेक्शियस डिसीज है, राइट. नॉन कम्युनिकेबल नॉन इन्फेक्शियस है, तो इसके कॉज होने के भी रीजंस है. एंड दीज रीजंस आर डेफिशिएंसी. किसी भी डेफिशिएंसी, किसी भी न्यूट्रिएंट्स की डेफिशिएंसी की वजह से हमें ये डिसीज हो सकती है. किसी भी बॉडी के पार्ट्स की डिजनरेसी की वजह से हमें ये डिसीज हो सकती है. ओके, ड्यू टू द सम एलर्जिक प्रॉब्लम हमें ये डिसीज हो सकती है. एलर्जिक प्रॉब्लम हो सकती है. ड्यू टू द मेंटल रिटार्डेंस वी विल फेस अ नॉन कम्युनिकेबल डिसीजेस. एंड यस ऑफ कोर्स अडिक्शन, अडिक्शन रिलेटेड टू द ड्रग्स एंड स्मोकिंग. ओके, उससे उनके एडिक्शन की, इन एडिक्शन की वजह से भी हमें नॉन कम्युनिकेबल डिसीज कॉज हो सकती है. ओके, इसके एग्जांपल है लाइक डायबिटीज, लाइक अ कैंसर. ओके, दीज आर द नॉन कम्युनिकेबल डिसीज जो कि हम आगे अपने इस चैप्टर में पढ़ने वाले हैं कैंसर को. ठीक है, क्लियर है. नॉन कम्युनिकेबल ये नॉन पैथोजेनिक डिसीज होती है. दैट मीन ये डिसीजेस किसी भी पैथोजन के थ्रू ट्रांसफर नहीं होती है. ओके, क्लियर है. दिस थिंग अनदर थिंग नॉन कम्युनिकेबल डिसीज में कि इट शो द सोशल आस्पेक्ट. ओके, इस डिसीज का सोशल आस्पेक्ट होता है. अगर मान लो किसी बंदे को कैंसर है, ओके, तो सब उसको इसी ही नजर से देखते हैं कि इट इज ये कैंसरस पर्सन है, ये मे बी हमें ट्रांसफर कर दे कैंसर को. कैसा होता नहीं है, वो नॉन इन्फेक्शियस डिसीज है. ओके, इस डिसीज का सोशल आस्पेक्ट बहुत होता है, राइट. नेक्स्ट मूव टू द मेन टॉपिक, दैट इज अ कम्युनिकेबल डिसीज. You know that communicable disease are the two types, contagious disease and non-contagious disease. Now question is that what is the meaning of contagious? Okay, contagious meaning a disease which transfer through the direct contact. Okay, aisi disease jo ki direct contact se cause ho rahi ho. Okay, next non-contagious disease are disease कॉज इन्फेक्शन थ्रू अ कॉजिंग एजेंट. ओके, जिसको क्या कहा जाता है, नॉन डायरेक्ट कॉन्टेक्ट. ओके, अनदर पॉइंट विच इज रिलेटेड टू द कम्युनिकेबल डिसीज की यस दिस इज अ डिसीज विच इज पैथोजेनिक. कैसी डिसीज है भाई? पैथोजेनिक डिसीज है. दैट मीन इट ट्रांसफर फ्रॉम वन इन्फेक्शियस पर्सन टू अनदर नॉर्मल हेल्दी पर्सन. ओके, विद द हेल्प ऑफ पैथोजन्स. और ये पैथोजन्स क्या हो सकते हैं? इट मे बी वायरस, बैक्टीरिया, फंगल, हेलमिंथीज और मेनी अदर पैथोजन जो कि डिसीज कॉजिंग पैथोजन हो, वो सारे क्या कॉज करेंगे? कम्युनिकेबल डिसीज कॉज करेंगे. एंड यस, कम्युनिकेबल डिसीज शो द इंडिविजुअल आस्पेक्ट. क्लियर है यहाँ तक? ओके, नाउ वी टॉक अबाउट द कॉजेस एंड कंट्रोल मेजर ऑफ नॉन कम्युनिकेबल डिसीज. तो वी कैन से दैट मेनी कॉजेस, ओके, कॉजेस लाइक स्ट्रेस, ओके, लेस फिजिकल एक्टिविटीज, जेनेटिक कॉजेस, ओके, अनसुटेबल डाइट और इवन अ रॉन्ग लाइफ स्टाइल इज कॉज अ नॉन कम्युनिकेबल डिसीज. ओके, इज कॉज अ कैंसर, इज कॉज अ, आप कह सकते हो डायबिटीज, राइट. इफ वी टॉक अबाउट द कंट्रोल मेजर, तो यस वी कैन ओवरकम द प्रॉब्लम रिलेटेड टू द नॉन कम्युनिकेबल डिसीज बाय द स्ट्रेस मैनेजमेंट. ओके, कंट्रोल मेजर में हम स्ट्रेस मैनेजमेंट को लिख सकते हैं. स्ट्रेस मैनेजमेंट, फिजिकल एक्सरसाइज, बैलेंस्ड डाइट और यस ऑफ कोर्स टू अवॉइड आर ड्रग, एल्कोहल, टबैको, जिसकी वजह से हमें एडिक्शन होता है. ओके, विद द हेल्प ऑफ दिस कंट्रोल मेजर वी कैन ओवरकम द प्रॉब्लम रिलेटेड टू द नॉन कम्युनिकेबल डिसीजेस. ओके, इट इज अ वेरी स्मॉल पार्ट जो कि हमारे चैप्टर में बहुत ही छोटा सा दे रखा है. इससे रिलेटेड क्वेश्चन नहीं बनता, फिर भी तुम्हें यहाँ बता दिया, राइट. तो क्लियर है यहाँ तक नॉन कम्युनिकेबल डिसीज? तो दिस इज द थिंग्स which is related to the today's lecture, right? So till then, stay happy and stay healthy. God bless you.